चला जाता हूँ। यहाँ से कूदना एकदम क्लियर है। और भाई खास बात है कि अब ये स्विमिंग पूल रोड के ऊपर है और रोड पे चले भी गा तो तब मजा आएगा। अरे यार कितना गहरा है, मैं डूब तो नहीं जाऊंगा इसमें। मत जाना गहरा है। अबे मेरा मन नहीं कर रहा है इसमें कूदने का यार, बड़ा अजीब सा है ऐसे कूदना इसमें। रुक जा, चले काम करते हैं, एक साथ कूदते हैं। ठीक है 3 2 1 भाई मस्त है। अबे यार कितना पानी इसमें भर गया भाई, जो ट्रैक्टर वाला। अबे कौन सा फोन है मेरे पास? अरे मेरा ध्यान नहीं था कि जेब में फोन है, इसको रख लो। दोस्तों ये जो पूल है ये यहाँ से स्टार्ट है और मैं आपको अब इसके दूसरे किनारे पर जाकर के दिखाता हूँ। टाइम लगता है गाइस दूसरे किनारे पर जाने में, और पानी देखो भाई साहब एकदम क्रिस्टल क्लियर है। अभी मैं